الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار وفي رواية أن يقذف في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے محترم بزرگوں, میرے دینی اور ایمانی بھائی اور بہنوں, انتہائی مبارک مہینے کی مبارک رات میں اور انتہائی بابرکت جگہ پر ایک بابرکت عبادت کو انجام دینے کے بعد ہم سب یہاں جمع ہیں, اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم معتکفین کے درمیان ہیں, اعتکاف کرنے والے ان بندوں کے درمیان کہ جنہوں نے اپنی تمام تر مصروفیات کی قربانی دے کر اور مخلوق سے اپنا رشتہ تھوڑی دیر کے لیے کاٹ کر خالق سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کے لیے اللہ کے راستے پر اور اللہ کے در پر آ کر پڑ گئے. حضرت عطا مشہور تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اعتکاف کرنے والا ایسا ہے کہ جیسے کسی شخص کو دنیا کے کسی بڑے آدمی سے کوئی کام ہو اور اس نے ہر طرح کوشش کر کے دیکھ لی ہو اپنا کام بنانے کے لیے, اس کا کام جب اس نے دیکھا کہ کوئی راستہ نہیں ہے کہ بن سکے تو آ کر اس کے چوکھٹ پہ پڑ گیا ہو کہ آپ ہی میرا کام کر سکتے ہیں اور جب تک میرا کام نہیں ہوگا میں یہاں سے نہیں جاؤں گا. اعتکاف کرنے والا حقیقت میں اللہ کے در پر آ کر پڑ جاتا ہے کہ لا ابرح حتی یغفر لی, کہ اللہ میں آپ کے در سے ہٹوں گا نہیں, اس وقت تک میں جاؤں گا نہیں کہ جب تک میری معافی نہ ہو جائے, جب تک مجھے معاف نہ کر دیا جائے, مجھے اس بات کا اطمینان نہ ہو جائے کہ مجھے میرے گناہوں کو اور میری سیئات کو معاف کر دیا گیا. یہ مبارک عشرہ سال کے انتہائی بابرکت دنوں اور بابرکت راتوں میں ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ اخیر عشرے کی طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کیا جائے. تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان, کہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کیا جائے. تلاش کرنے کے کیا معنی؟ قرآن مجید خود ان راتوں کی فضیلت بیان فرماتا ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے قرآن مجید کو شب قدر میں نازل کیا. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, اور لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بھی بہتر ہے. تقریباً 83 یا 84 سال کی عبادتیں یا 30,000 راتوں کی عبادتیں انسان کہاں کر سکتا ہے؟ اگر اس کو اتنی راتیں مل بھی جائیں تو عبادت نہیں کر سکتا. لیکن اللہ تعالیٰ اس رات کی فضیلت کے ساتھ اس کی ایک اہمیت بیان فرماتے ہیں کہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر, سارے فرشتے اور ان کے ساتھ خاص طور سے حضرت روح القدس حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام زمین پر اترتے ہیں اور اللہ کی طرف سے فیصلے لے کر اترتے ہیں, اور اس کے بعد اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ سلام ہی حتی مطلع الفجر, کہ یہ رات سراپا سلامتی ہے
जब तक के फजर तुलू ना हो जाए, सुबह रोशन ना हो जाए, सुबह ना निकल जाए, उस वक्त तक सरापा अमन व सलामती है। इसलिए इस रात में जो लोग इबादत करते हैं गोया फरिश्तों के जुलू में इबादत करते हैं। पूरे रूए ज़मीन पर अल्लाह की तरफ से जो एक तरह का इत्मीनान, अमन और सुकून और उसकी रहमत और सकीनत नाजिल होती है, अल्लाह के नेक बंदे उसका असर महसूस करते हैं अपनी इबादतों में, अल्लाह से क़ुर्ब महसूस करते हैं। फरिश्तों के अल्लाह की तरफ से भेजे जाने की वजह से उनको ये एहसास होता है कि हम फरिश्तों के साथ अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये रात नसीब फरमाई है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फ़ज़ल है, उसका बहुत बड़ा करम है। हमें इस रात से इस्तिफादा कैसे करना है इस सिलसिले में गौर करना चाहिए। हकीक़त यह है और साफ़ और सच्ची बात यह है कि ये रातें बयानात के लिए नहीं होती हैं, ये रात जलसों के लिए नहीं होती। और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने तो फरमाया कि मैं एतिकाफ़ करने वाले के लिए ये भी पसंद नहीं करता हूँ कि अगर वो किसी को कुरान पढ़ाता हो तो उन दिनों में कुरान पढ़ाए, कोई और काम करता है तो उन दिनों में उस काम को अंजाम दे। यानी खैर का भी कोई काम है तो उसको कुछ दिन के लिए मौकूफ़ कर दे, और जब तक मजबूरी की हालत ना हो उसे चाहिए कि पूरा इन्हिमाक हो अल्लाह की तरफ, तवज्जो हो अल्लाह की तरफ। और ख़ास तौर से जो लोग एतिकाफ़ करते हैं उनको चाहिए कि खलवत तलाश करें, खलवत तलाश करें। हमारी आदत ये हो चुकी है कि हम एतिकाफ़ में भी आकर बंदों से इस क़दर हमारा लगाव है, ऐसी मोहब्बत है और इतना ज़्यादा एक दूसरे के साथ मिलने जुलने की आदत है कि हम अल्लाह के घर में भी फारिग होके आने के बाद भी उसी हालत में रहते हैं, और हमें ये मौका नहीं मिलता। और इस सिलसिले में हम अपने को तैयार नहीं करते कि हम सबसे कट कर क़त्उ अलअलाइक अनिल खलाइक, कि अल्लाह के मखलूक से रिश्ता काट देना, थोड़ी देर के लिए दूरी अख्तियार कर लेना और खलवतों को तलाश करना, खलवतों में जाकर, तन्हाइयों में जाकर अल्लाह को मनाने की कोशिश करना। ये रातें आसानी से नहीं मिलती हैं। और बाज़ बुज़ुर्गान दीन तो फरमाते थे कि अगर रातें ना होती तो ज़िंदगी में कोई लुत्फ़ नहीं था, कोई मज़ा ही नहीं था, हम कब अल्लाह को याद करते। अफसोस है उन लोगों पर जो चले गए और रातों की इबादत की लज्जत हासिल नहीं कर सके। ऐसे गाफिल लोग कि जिनको रातें मिली और उन्होंने या तो गफलत में गुजार दिया या सोने में गुजार दिया और उन्होंने इस रात को कोई अहमियत नहीं दी। हकीकत यह है कि हम एतिकाफ़ में हों या इस आखिरी अशरे में एतिकाफ़ का मौका नहीं मिल सका जो हम इबादत कर रहे हैं, तो उसमें हम अल्लाह से अपने रिश्ते को मजबूत करें और इस बात का यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मारिफत अगर हासिल हो जाए तो इससे बढ़कर कोई दौलत नहीं है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अल्लाह की मारिफत तो बहुत बड़ी चीज़ है। शैतान भी आरिफ भी था, अल्लाह की मारिफत भी रखता था और वो अल्लाह का आबिद भी था, इबादत भी करने वाला था, लेकिन आशिक नहीं था, अल्लाह से मोहब्बत करने वाला नहीं था। और हम में से बहुत से लोगों का हाल ये है कि अल्लाह की मारिफत तो बहुत बड़ी बात है, उनको पूरा इत्मीनान इस बात पर नहीं है कि अल्लाह का वजूद भी है या नहीं। एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड ये एक मुस्तकिल बहस है, जितने फ़िलासफ़र्स हैं वो करते हैं करते हैं, लेकिन बाज़ मुसलमानों में भी इस बात की तलाश रहती है या कभी कभी ज़बानों पर, कलम पर बात आ जाती है कि क्या वाकई जन्नत और जहन्नम है, क्या वाकई अल्लाह की तरफ से हिसाब व किताब होने वाला है। हज़रत जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु से एक शख्स ने आकर अल्लाह के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया कि कभी तुमने समंदर का सफ़र किया है? तो उसने कहा समंदर का सफ़र किया है। तो उन्होंने पूछा कभी ऐसा भी हुआ है कि तेज़ हवाएँ चली हूँ और तुम्हें ऐसा महसूस हो रहा हो कि अब बचने का कोई रास्ता नहीं है, तुमने अपनी तमाम तर कोशिशें की हों, तुम्हारे कैप्टन ने कोशिश की हो, नजात के जितने तरीक़े हैं वो तुमने इख्तियार किए हों, उसके बावजूद तुम्हें ऐसा लग रहा हो कि मौत को तुम सामने देख रहे हो और अब मरना है और डूबना है, तो उस वक्त तुम्हें कैसा लगता है? उसके बाद किसी चीज़ का तुम्हें इंतज़ार रहता है? तो उसने कहा कि हाँ, ये इंतज़ार रहता है कि अब भी कोई एक ऐसी ताकत है जो हमें नज़र नहीं आ रही और हमें मालूम नहीं है कि वो कौन सी ताकत, लेकिन अब भी कोई एक ताकत है जो चाहे तो बचा ले, और उसने बचाया है। तो हज़रत जाफ़र सादिक ने फरमाया कि वही अल्लाह है। वइदा मस्सन्नास ज़ुर्रुन
دعوا ربهم منيبين إليه, جب لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ کی طرف گریہ وزاری کرتے ہیں اور اپنا رخ اللہ کی طرف کر لیتے ہیں, رجوع کر لیتے ہیں اللہ سے. تو کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو اللہ کے وجود کے بارے میں ان کا دل صاف نہیں. جب ایک عربی سے, ایک بدو سے پوچھا گیا, کوئی عقل نہیں تھی اس کے پاس, کوئی سائنس نہیں تھی اس کے پاس, کوئی علم نہیں تھا, کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی, کہ جب اس سے پوچھا گیا بما عرفت اللہ, تم نے اللہ کو کیسے پہچانا, اس نے کہا البعرۃ تدل علی البعیر, کہ جانور کی مینگنی بھی بتاتی ہے کہ یہاں پر کوئی جانور گزرا ہے, والاثر یدل علی المسیر, قدم کے نشانات ہوتے ہیں راستے پر تو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہاں سے کوئی گزرا ہے. فکیف بسماء ذات ابراج وارض ذات فجاج وبحار ذات امواج الا تدل علی السمیع البصیر, تو ایسے آسمان جس میں اللہ تعالیٰ نے برج بنائے ہیں, تہ بتہ آسمان بنائے, ایسی زمینیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے راستے بنائے اور پہاڑیاں بنائیں, وادیاں بنائیں اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے نہریں نکالیں اور مختلف قسم کے راستے بنائے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ویسے سمندر بنائے کہ جو موجوں والے سمندر ہیں جس میں موجیں ٹھاٹھیں مار رہی ہیں. کیا یہ ساری چیزیں بھی مل کر اتنی سی بات نہیں بتا سکتی ہیں کہ ہے کوئی ذات جو سننے والی بھی ہے, خبر رکھنے والی بھی ہے, جاننے والی بھی ہے, قدرت رکھنے والی بھی ہے, اور جس کے لیے جھکنا جائز ہے اور اس کے علاوہ کسی کے لیے جھکنا جائز ہے. وہی ذات ہے کہ جس کی عبادت کی جائے گی, وہی ذات ہے کہ جس کی قدرت کو تسلیم کیا جائے گا. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ عبادت صرف اللہ کی جائے گی, وہی ذات واجب الوجود ہے, اسی کا وجود ہے جو برحق ہے, اور عبادت کے لائق صرف اور صرف وہی. اور عبادت کے معنی صرف یہ نہیں ہے کہ سجدے کر لیے جائیں تو صرف اللہ کے لیے کیے جائیں, دعائیں کی جائیں تو صرف اللہ سے کی جائیں, لیکن امید باندھی جائے تو کسی اور سے باندھی جائے, خوف ہو تو کسی اور سے ہو, محبت ہو تو کسی اور سے ہو. عبادت کے معنی یہ ہے کہ امید بھی اللہ سے ہو, خوف بھی اللہ سے ہو, محبت بھی اللہ سے ہو, کسی سے محبت ہو وہ بھی اللہ کے لیے ہو, کسی سے نفرت ہو وہ بھی اللہ کے لیے ہو, کسی کو دینا ہو وہ بھی اللہ کے لیے ہو, کسی سے روکنا ہو وہ بھی اللہ کے لیے ہو. من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان, جس نے اللہ کے لیے دیا, جس نے اللہ کے لیے روکا, جس نے اللہ کے لیے محبت کی, جس نے اللہ کے لیے نفرت کی, اس نے ایمان کو مکمل کر لیا. بغیر اللہ کے لیے کا تصور جب تک نہیں آئے گا کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں, یریدون وجہ اللہ, اللہ کی خوشنودی کو چاہتے ہوں, اگر ایسا نہیں ہے تو صرف نمازیں, صرف روزے, صرف حج, صرف عمرہ, صرف دعائیں اللہ کے لیے ہوں, امیدیں کسی اور سے قائم ہوں, تو علامہ اقبال نے جیسا کہ کہا کہ ہیں طواف و حج کے ہنگامے اگر باقی تو کیا, کند ہو کر رہ گئی مومن کی تیغے بے نیام. حج بھی ہے, طواف بھی ہے, عمرے بھی ہیں, اللہ کے گھر کا دیدار بھی ہے, لیکن وہاں جا کر بھی امیدیں کسی اور سے قائم ہیں, وہاں جا کر بھی اللہ کے در پہ, اللہ کی چوکھٹ پہ سر جھکا کر بھی اس درجے کا یقین حاصل نہیں ہے جو یقین اللہ کے یہاں مطلوب, جو یقین اللہ رب العزت ہم سے چاہتے ہیں. ہم نے دل کی دنیا میں یقین کھویا ہے, ہم نے دل کی دنیا میں اللہ کی معرفت کھوئی ہے, ہم نے دل کی دنیا میں اللہ سے لو لگانا کھو دیا, ہم نے دل کی دنیا میں اللہ سے امید باندھنا کھو دیا, ہم نے دل کی دنیا میں کیا نہیں کھویا, اس کی وجہ سے ہمارے دل بنجر ہو گئے. اچھے اچھے لوگ جو پریشانی کے عالم میں آہوزاری کرتے ہیں, اللہ کو پکارتے ہیں, لیکن جب عام حالت میں ہوتے ہیں تو کسی اور سے بھی لو لگا لیتے ہیں, کسی اور سے بھی امیدیں باندھ لیتے ہیں, اور اگر سخت مصیبت آ جائے اور بار بار کی دعاؤں کے باوجود دعا قبول نہ ہو رہی ہو تو اس وقت بھی سوچنے لگتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کہیں اور سے کام بن جائے, تو کسی اور طرف بھی رخ کرنے لگتے ہیں. اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے, اپنے دل کو ٹٹول کر دیکھنا چاہیے کہ ہم کس دین کو ماننے والے ہیں, کہ اللہ تعالیٰ نے صاف فرما دیا ہے اور ہر نبی کی زبانی فرمایا کہ اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, ایک اللہ کی عبادت کرو, یعنی ایک اللہ کے لیے
उस आखिरी दर्जे में झुको जिस आखिरी दर्जे में किसी के लिए झुकना जायज़ नहीं, ना दिल से, ना अपने सर से, ना अपने कदमों के बल, ना अपने घुटनों के बल, किसी तौर पे भी जायज़ नहीं है कि किसी और के लिए झुका जाए। ये नाम है इबादत का, आखिरी दर्जे के तजल्लुल को कहते हैं इबादत। इबादत न किसी शजर की होगी, न किसी हजर की होगी, न किसी बशर की होगी, न बकर की होगी, न इबादत शम्स की होगी, न कमर की होगी, न किसी पीर की होगी, न फ़कीर की होगी, न किसी वली की होगी, न अली की होगी। इबादत सिर्फ़ अल्लाह की हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़ादिर मुतलक है, वही वो ज़ात है जो इबादत के लायक। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, वही अल्लाह है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। वही जिंदा जावेद है, कायनात का पूरा निज़ाम वही संभाले हुए, आसमान व ज़मीन की सारी चीज़ें उसी के लिए, उसकी कुर्सी आसमान व ज़मीन पर मुहीत है और आसमान व ज़मीन की हिफाजत उसके ज़िम्मे और उसने थाम रखा है पूरे निज़ाम को। वही आली है, वही अज़ीम है, वही सबसे बड़ा है, वही क़ादिर मुतलक है, वही गॉड है, वही लॉर्ड है, उसके वही ऑलमाइटी है, उसके अलावा किसी का बस नहीं चलता, किसी की कुदरत काम नहीं आती। इस बात का यकीन जब तक हमारे दिलों में रच बस न जाए, हमारा ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता। और इबादत, जैसा कि हमने अर्ज़ किया कि इबादत सिर्फ नाम सजदे का नहीं है, इबादत नाम सिर्फ दुआओं का नहीं है, इबादत नाम पूरी ज़िंदगी को अल्लाह के लिए लगा देने का। इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार फरमाया, फ़लाँ काम कर लो ये सदका है, तुम रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा दो ये सदका है। अल्लाह के लिए करना मतलूब है, अल्लाह के लिए अगर रास्ते से तकलीफ दे चीज़ हटाई गई तो ये सदका है, और अगर अल्लाह के लिए रास्ते पर कोई चीज़ रख दी गई किसी मसलहत से कि आगे कोई काम हो रहा है, किसी को बचाना मकसूद है, वो अगर अल्लाह के लिए तो वो सदका है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी नाबीना को राह दिखा देना सदका है, किसी रास्ता गुम हो जाने वाले किसी शख्स को रास्ता दिखा देना, उसे मंजिल तक पहुंचा देना, ये सदका है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा एक खजूर भी सदका करना अल्लाह के लिए ये बाइस सवाब है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आला कुल्ली सुलामा मिनन्नासी सदका, लोगों के हर जोड़ पर सदका है। फरमाया कि मा मिन मुस्लिमिन यगरिसु गरसन वला यज़रउ ज़रअन فَيَأْكُلُ مِنْهُ طَيْرٌ وَلَا إِنْسَانٌ وَلَا بَهِيمَةٌ إِلَّا وَيَكُونُ لَهُ مِنْهُ صَدَقَةٌ। फरमाया कि जो मुसलमान भी कोई पौधा लगाता है, या वो कोई खेती करता है, या वो कोई भी ऐसा काम करता है जो मुफीद हो, उससे कोई जानवर फ़ायदा उठाता है, कोई परिंदा फ़ायदा उठाता है, कोई इंसान फ़ायदा उठाता है, उसके लिए सदका लिखा जाता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उरिज़त अलैया अमालु उम्मती महासिनुहा व सय्युहा, मेरे उम्मत के आमाल मेरे सामने पेश किए गए, अच्छे आमाल भी बुरे आमाल भी पेश किए गए। फवजद तुफ़ीहा मिन महासिनिहा अल-इमातता इमाततल अज़ा अनित तरीक औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मैंने अच्छे आमाल में ये भी पाया कि एक बंदे ने रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा दिया था। बैनमा रजुलुन यमशी फित तरीक फवजद फीही गुस्न शौकतिन فأخره فشكر الله له فغفر له। एक शख्स गुजर रहा है रास्ते पर, उसने देखा कि एक कांटा पड़ा हुआ है और उसने उस कांटे को हटा दिया। فشكر الله له, तो अल्लाह ताला उस शख्स की भी कदर फरमाते हैं, अल्लाह ताला ऐसे शख्स के इस काम को कबूल फरमा लेते हैं, सिर्फ इस काम की वजह से मगफरत फरमा दी अल्लाह ताला। अल्लाह ताला किस काम की वजह से मगफरत फरमा दें, किस काम की वजह से कबूल कर लें, इंसान इस बात को नहीं समझ सकता। इसलिए हमें चाहिए कि हम पूरी ज़िंदगी को इबादत बनाएं और अल्लाह के लिए काम करने वाले बने। किसी मरीज़ की इयादत की जा रही है तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा मिन मरीज़िन यऊदुहु आइदुन इल्ला वनादाहु मुनादिम मिनस समा तिब्त व ताब ममशाक व तबव्वत मिनल जन्नति मंज़िलन। कोई शख्स भी अगर किसी मरीज़ की इयादत के लिए निकलता है तो आसमान से एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देता है कि तुम्हारा चलना बेहतर हो और तुम्हारा निकलना पाकीज़ा हो और तुमने जन्नत में अपना घर बना लिया। हम ऐसा महसूस करते हैं कि बहुत बड़े बड़े कामों की ज़रूरत है
और अल्लाह के नज़दीक यकीनन क़द्र है उन लोगों की कि जो फ़राइज़ के साथ साथ जो फ़राइज़ के अलावा जो काम है वो कसरत से करने वाले हों, लेकिन किसी काम को भी अल्लाह की निगाह में छोटा नहीं समझा गया अगर वो अल्लाह के लिए किया जाए। हत्ता कि अल्लाह की रहमत का मज़हर देखिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वफ़ी बुज़ अहदिकुम सदक़ा, कि अगर इंसान अपनी शहवत भी पूरी कर रहा है जायज़ तरीके से तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये भी सदक़ा है, इसलिए कि ये मेरी वजह से किया गया है। अगर इंसान यही काम कहीं हराम जगह पर करता तो उसके लिए गुनाह होता। अरायत इनकान वज़अहु फ़ी हरामिन अकान अलैहि वज़्रुन, हुज़ूर ने फरमाया कि अगर हराम जगह पर कोई अपनी शहवत पूरी करता है तो क्या उसको गुनाह नहीं होगा, तो अगर उसने कहीं हलाल जगह अपनी शहवत पूरी की तो हुज़ूर ने फरमाया कि उसके लिए अज्र लिखा जाएगा। अल्लाह की रहमत इससे और ज़्यादा कितनी वसी होगी कि अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों का ताल्लुक़ हमारी ख्वाहिशात से है, जिन चीज़ों का ताल्लुक़ खालिस हमारे दुनियावी आमाल से है, उनको भी अल्लाह ताला ने इबादत में शामिल फरमा दिया। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन चीज़ें जिसके अंदर होती हैं वो ईमान का उसे मज़ा आ जाता है। सलासुम मन कुन्नफ़ी वजद हलावत अल ईमान, ये तीन चीज़ें जिसके अंदर हों वो ईमान की लज्जत पा लेता है, और यही ईमान की लज्जत है जिसकी ज़रूरत है। इसी के लिए इतिकाफ है, इसी के लिए रमज़ान के रोज़े हैं, इसी के लिए जितनी भी इबादत की जाती है अशरे अखीरा की सारी इबादतें उसी के लिए कि हमें ईमान की हकीकी लज्जत महसूस, ईमान का हमें मज़ा आने लगे, उसका लुत्फ़ हमें मिलने लगे। फरमाया कि जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हो और अल्लाह और उसके रसूल से बढ़कर किसी से मोहब्बत करने के लिए तैयार ना हो, किसी से लौ लगाने के लिए तैयार ना हो, अल्लाह और उसके रसूल उसको सबसे ज़्यादा महबूब हो, सिर्फ ज़बान से महबूब ना हो, ये ज़बानी दावे की चीज़ें नहीं हैं कि हम सबसे ज़्यादा अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं, बल्कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते, अल्लाह से मोहब्बत करते थे, उसके रसूलों से मोहब्बत करते थे, तो इस वजह से कि सबसे ज़्यादा अल्लाह की मारिफत आपको थी, यही वजह थी कि बेचैन रहते थे नमाज के लिए। जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस सलाह, कि मेरी आँखों की ठंडक नमाज में रख दी गई है, नमाज के लिए हर वक्त बेचैन रहते थे और रफ़ीक आला से मिलने के इंतज़ार में रहते थे। अल्लाहुम्मा बिर्रफ़ीक अला, अल्लाह अल्लाह अपने आप से मिला दीजिए, आप ही सबसे बेहतर रफ़ीक। जब पूछा गया कि आप रहना पसंद करते हैं या अल्लाह के पास जाना पसंद करते हैं, तो अल्लाह ताला ने अल्लाह की माईयत को पसंद फरमाया, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की माईयत को, अल्लाह से मिलने को पसंद फरमाया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते थे, अल्लाह मुझे अपनी मुलाकात का शौक अता फरमा, अल्लाह मुझे अपने अपना दीदार नसीब फरमा, अपने रुखे अनवर का दीदार नसीब फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका लज़्ज़त नज़र इला वजहिक, अल्लाह जब हम आपको देखें तो देखने की जो लज्जत हो वो मुझे अता फरमा, व शौक लिलिकाइक, और अपने से मिलने का शौक़ अता फरमा। ये है हकीकत में अल्लाह से ताल्लुक़ और अल्लाह से मिलने का इश्तियाक और हर काम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए करने का जज्बा। इसीलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत सबसे आखिरी दर्जे में हो। दूसरे ये कि अगर वो बंदे से भी मोहब्बत करता है तो ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह के लिए मोहब्बत करेगा तो उसे ईमान का मज़ा आएगा, अल्लाह के लिए लेने देने का जो मामला होगा, जैसा कि पिछली हदीस में जिक्र किया गया कि मन अता लिल्लाह व मन अलिल्लाह, अल्लाह के लिए होगा तो ईमान का लुत्फ़ मिलेगा, और फिर ईमान उसको इतना अजीज़ हो कि वो ईमान के बाद कुफ्र में जाने को इतना ही नापसंद करता हो जैसे कि ये नापसंद करता है कि उसको जहन्नम में डाला जाए। इंसान कुफ्र से इतनी नफ़रत करता हो, शिर्क से इतनी ज़्यादा नफ़रत करता हो, जैसे इस बात से डरता है, इस बात से नफ़रत करता है कि उसे जहन्नम में फेंक दिया जाए। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तालीम दी कि हमें हर वक्त अल्लाह से लौ लगाना है। ख़ुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी इसी से इबारत, हर वक्त अल्लाह की याद। आप मुश्किल से मुश्किल हालात को देख लीजिए और बहुत ही फरहत के और मसरत के आलम में देख लीजिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हर हाल में अल्लाह को याद करने वाले। इंतहाई भूख के आलम में चंद खजूरें मिल रही हैं भूख मिटाने के लिए, तो फरमा रहे हैं कि लतुस अलुन्न यौमा इज़िन अनिन नईम,
कि देखो इस नियामत के बारे में पूछा जाएगा, ज़रूर भी ज़रूर पूछा जाएगा क़यामत के। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एहसास है हर वक्त अल्लाह की माइयत का एहसास कि कोई है किरामन कातिबीन या अलमून अमा तफ़ालून, हर वक्त कुछ फरिश्ते हैं जो हमारे दाएं बाएं बैठे हुए हैं, वो लिख रहे हैं, चीज़ों को नोट कर रहे हैं। उस तरह का जब एहसास होता है तो इंसान की पूरी ज़िंदगी फिर इबादत बन जाती है, और यही इबादत हकीकत में मतलूब। वरना अगर इंसान नमाज़ें भी पढ़ रहा है, रोज़े भी रख रहा है, ज़कात भी दे रहा है, हज भी कर रहा है, एतिकाफ भी कर रहा है, सदक़ात भी कर रहा है, यानी जितनी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम जो खालिस इबादतें हैं, ये सब कुछ करने के साथ साथ फिर वो जब अपने घर में जाता है, मस्जिद अल्लाह के लिए है और घर को गैरुल्लाह के लिए बना देता है, जो चाहता है करता है, वो शराब भी पीता है, वो बदकारियाँ भी करता है, वो नाच गाने में भी शरीक होता है, वो बेहयाई के कामों में भी शरीक होता है, वो सूद भी खा लेता है, वो रिश्वत भी ले लेता है, वो जुआ भी खेलता है, उसको किसी चीज़ की परवाह नहीं है। वो ये सोचता है कि इबादत सजदा अल्लाह के लिए है और माल व दौलत के जो मामलात हैं ये गैरुल्लाह के लिए, या इसका ताल्लुक़ अल्लाह से नहीं है, इसका ताल्लुक़ मज़हब से नहीं है। तो ऐसा शख्स जो कि दोनों को मिला देता है, वो ऐसा है कि जैसे दीन का कोई एहतराम नहीं है उसके नज़दीक। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल्लु उम्मती मुआफ़न इल्लल मुजाहिरून, कि मेरी उम्मत के हर शख्स को माफ़ कर दिया जाएगा लेकिन खुल्लम खुल्ला गुनाह करने वालों को माफ़ नहीं किया जाएगा। जो एक तो गुनाह कर रहे हैं लेकिन उस पर कोई नदामत नहीं है, गुनाह कर रहे हैं उस पर कोई अफसोस नहीं है, गुनाह कर रहे हैं अल्लाह से कभी रुजू ही नहीं होते, या रुजू होते हैं तो दिखावे के लिए रुजू करते हैं, रुजू होते हैं तो इसलिए रुजू होते हैं कि भीड़ है, एक चली जा रही है, काफ़िला है लोगों का, चलो इसी में शामिल हो जाते हैं, अच्छे लोगों के साथ बैठे तो अच्छी बात कर लेंगे, बुरे लोगों के साथ बैठे तो बुरी बातें कर लेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुई को पसंद नहीं फरमाते। यकफुरूना बिबाज़िल किताब युमिनूना बिबाज़िल किताब व यकफुरूना बिबाज़, किताब के कुछ हिस्से पर ईमान लाते हैं, कुछ का इनकार कर देते हैं, कुछ हिस्से को मान लिया, जहाँ पर देखा कि माहौल है मानने का वहाँ मान लिया, जहाँ देखा मासियत का माहौल है वहाँ मासियत में डूब गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नी अखाफ़ु इन आसैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, कि मैं डरता हूँ मैं अपने रब का मैं अपने रब की नाफरमानी करूँ, मैं अपने रब की नाफरमानी करके इस बात से डरता हूँ कि एक बड़े दिन का अजाब है जो मुझे छू लेगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बारे में फरमा रहे, गुनाह छोटा या बड़ा नहीं होता है, अल्लाह की निगाह में छोटा से छोटा गुनाह भी अगर उस पर नदामत ना हो और ईमान वालों की कैफियत ना हो उस पर, इसरार हो गुनाह के ऊपर, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सख्त नाराज़ होते हैं, ऐसे शख्स अपनी निगाहें फेर लेते हैं। आप सोचिए, ज़रा तसव्वुर कीजिए ऐसे शख्स के सिलसिले में कि जो आपके बारे में आपका बड़ा वफ़ादार हो, 20-20, 25-25 साल तक आपके कसीदे और आपके गुन गाता हो, हमेशा आपकी तारीफ़ करता हो, किसी एक दिन एक लम्हे के लिए आप उसके बारे में सुन लें, चाहे गलत ही सही किसी ने आकर आपके सामने बयान कर दिया कि फलां आपकी बुराई कर रहा था, थोड़ी देर के लिए इंसान पर बिजली गिर जाती है और ऐसी बदगुमानी होती है, दिल ऐसा मैला होता है कि फिर उसको साफ़ करने में बरसों लग जाते हैं। ज़ाहिर है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गफ़ूरुर रहीम है, बहुत माफ़ करने वाले हैं, रहम करने वाले हैं, लेकिन अल्लाह ताला ये देखते हैं कि मेरा ये बंदा, मेरा वफ़ादार बंदा, जो हमेशा मेरी इबादत करने वाला, मेरी बात करने वाला, मेरे लिए दौड़ने वाला, मेरी तरफ रुख करने वाला, इसको परवाह नहीं है कि गुनाहों में मुलव्विस है, इसको परवाह नहीं है कि अभी इबादत से फारिग होकर आया है, अभी इसने रमज़ान गुजारा है, ईद आई और उसने मुझे भुला दिया, ईद आई और वो मुझसे गाफिल हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सख्त नाराज़गी होती है ऐसी बात कि इसको ज़रा शर्म नहीं है मुझसे। तकवा असल शर्म का नाम है, तकवा असल लिहाज का नाम है, तकवा सिर्फ दाढ़ी टोपी का नाम नहीं है, तकवा सिर्फ कुर्ते पैजामे का नाम नहीं है, तकवा अल्लाह से लिहाज करने का नाम, अल्लाह से शर्म करने का नाम। और जब अल्लाह से लिहाज और शर्म के नतीजे में इंसान के अंदर दीन पैदा होता है, उसके दिल में ईमान जागुजी होता है, तो ईमान की हकीकी लज्जत और हलावत मिलती है, और ऐसी छोटी छोटी जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी अमल की चीज़ें हैं, वो आसान होती चली जाती हैं, अल्लाह की तरफ से उस पर मदद मिलती है और अल्लाह ताला उसे आसान करते हैं। और अगर इंसान अल्लाह से लौ नहीं लगाता, और अल्लाह से कभी लौ लगाता है और कभी गाफिल हो जाता है,
या बिल्कुल बेपरवाह हो जाता है, तो अल्लाह की तरफ से कभी कभी हफ्ते आमाल के फैसले हो जाते हैं, आमाल अकारत कर दिए जाते हैं। अच्छे अच्छे आमाल अल्लाह के नज़दीक कोई कीमत नहीं रखते। अल्लाहुस्समद, अल्लाह ताला बेनियाज है। या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, ऐ लोगो तुम्हें अल्लाह की ज़रूरत है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह काबिल तारीफ़ है, सारी कायनात उसकी तारीफ़ बयान कर रही है, तुम्हारी तारीफ़ की उसको बिल्कुल ज़रूरत नहीं। तुम अगर उसकी तारीफ़ करते हो, तुम अगर उसका गुन गाते हो, तुम अगर उसके लिए सजदे करते हो, तो ये तुम्हारे लिए फ़ायदे की चीज़। और अगर तुम उसकी नाफरमानी करते हो और मुसीबतों में उसको याद करते हो और आसाइश में और ख़ुशी के आलम में उसको भूल जाते हो। हम देखते हैं कि जब मुसीबत आती है, परेशानी आती है, तो सारी दीन की चीज़ें याद आती हैं। उस वक्त कुरान भी आता है, याद आता है, उस वक्त सूरह बकरा भी याद आती है, सूरह यासीन भी याद आती है, उस वक्त मौलाना भी याद आते हैं, उस वक्त मदरसा भी याद आता है, मस्जिद भी याद आती है, हर चीज़ याद आती है। लेकिन जब शादी होती है, जब शादी होती है, जब जहेज़ का लेन देन करना होता है, जब तलाक़ देनी होती है, और जब इसराफ़ करना होता है, जब शादी खानों को सजाना होता है, जब अपने पैसों को गैर ज़रूरी तरीके पर बहाना होता है, उस वक्त अपनी ख्वाहिश की पूजा होती है। अफ़राईत मन इत्तख़ज़ इलाहु हवा, क्या तुमने देखा ऐसे शख्स को कि जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया है, बुत बना लिया है, उसकी पूजा करता है। कि जब ये देखता है कि इस वक्त काम चल रहा है, दुनिया में लोग ऐसे ही कर रहे हैं, इसी तरह से हमारे स्टेटस के जो लोग हैं, हमारे मेयार के जो लोग हैं, वह ऐसे ही कर रहे हैं, इसलिए हमें ये नहीं देखना है कि यहाँ हलाल है या हराम है, हमें ये नहीं देखना है कि यहाँ गुनाह की बात है या खैर की बात है, चूँकि हमारे मेयार के लोग ऐसा करते हैं, जिन मेहमानों को हम बुला रहे हैं वो ऐसा करते हैं, इसलिए हमें करना है। और इस बेटे की शादी में कर लेते हैं, आइंदा देखा जाएगा। अब एकाक बेटे को जमात में निकाल देंगे या कहीं मस्जिद में बैठा देंगे, किसी पीर फकीर के पास भेज देंगे, कुछ सीख के आ जाएगा, तो आइंदा देखा जाएगा इंशाल्लाह। ऐसा नहीं होता है। अल्लाह का दीन खिलवाड़ नहीं है, अल्लाह का दीन सीखने की चीज़ है, अमल करने की चीज़ है। गलतियाँ होती हैं इंसान से। उद्दत लिलमुत्तकीन, अल्लाह ताला ने फरमाया कि तक़वे वालों के लिए जन्नत तैयार की गई है। अल्लज़ीन युन्फ़िकून फ़िस्सर्राई वज़्ज़र्रा, जो हर हाल में खर्च करते हैं, तंगी हो या आसाइश हो, हर हाल में खर्च करते हैं। वलकाज़िमीन अलग़ैज़, गुस्से को पीने वाले हैं। वलआफ़ीन अनिन्नास, लोगों को माफ़ करने वाले हैं। अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है। वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह, जब उनसे कोई गुनाह हो जाता है, कोई बेहयाई का काम हो जाता है, और आजकल तो बेहयाई बिल्कुल आम है, बेहयाई कोई चीज़ ही नहीं रह गई। किसी से भी दोस्ती कर लेना और किसी के साथ भी गुफ्तगू कर लेना और बेतकल्लुफ़ गुफ्तगू कर लेना, और इतने उसके वसायल हैं कि इंसान उस सिलसिले में उसकी गुनाह को कुछ सोचता ही नहीं है। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार बेहयाई से बचा रहे हैं, और कुरान बार बार कह रहा है तुम्हारा तज़किया नहीं हो सकता, तुम्हारा दिल साफ़ नहीं हो सकता, तुम्हारा ज़मीर साफ़ नहीं हो सकता, तुम्हारी निगाहें साफ़ नहीं हो सकती, अगर तुम बेहयाई से बचने वाले नहीं हो। बार बार कुरान इस तरफ बुला रहा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी ताकीद कर रहे हैं बार बार। कुरान कह रहा है इन्नल्लज़ीन युहिब्बून, जो लोग ये पसंद करते हैं, अंतशी अल्फाहिशतु फिल्लज़ीन आमनू, के ईमान वालों में बेहयाई फैल जाए, चाहे वो दिल से पसंद ना कर रहे हों, लेकिन जब वो पार्टी करते हों, जब वो ऐसी महफिलें सजाते हों, तो बेहयाई का मंज़र वहाँ नज़र आता हो, और मर्द औरत का बेतकल्लुफ़ इख्तिलात नज़र आता हो, किसी के दिल पर ज़रा भी ये मैल भी नहीं गुज़रता, कोई ख्याल भी नहीं गुज़रता कि यहाँ कुछ गलत हो रहा है, या कोई बोलने वाला भी नहीं होता, ये जहन में आता है कि ये आजकल का तरीक़ा है और चल रहा है, फिर कभी देखा जाएगा, कोशिश की जाएगी उसको संभालने की। अगर हमारे दिल की ये कैफियत है, तो उन तक़वे वालों और ईमान वालों की सिफत नहीं है जिनका कुरान में जिक्र किया गया कि वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह। और दूसरी तरफ फरमाया गया कि जो ये पसंद करते हैं कि लोगों में बेहयाई फैले, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिर, दुनिया में भी है, आखिरत में भी है। और दूसरी तरफ फरमाया गया कि ईमान वालों का हाल ये, तक़वे वालों का हाल ये, कि बेहयाई या बुराई का काम कोई हो जाता है, तो फौरन अल्लाह को याद करते हैं, ज़करुल्लाह, फौरन अल्लाह की याद आती है, रात में हो या दिन में हो, किसी वक्त भी दिल कह देता है कि हमसे गुनाह हुआ है। वही नफ्ता का नसुआ अफ्तौन, लोग आपको जितने भी फतवे दे रहे हों,
कि इसमें ये माफ़ हो जाएगा, ये कोई बड़ा गुनाह नहीं है, लेकिन मोमिन का दिल बता देता है कि यहाँ पर गलती हो गई, मुझसे गलती हो गई। अब उसकी तावील करे, किसी से पूछ कर उसी गलती पर कायम रहे, ये इंसान की सबसे बड़ी नादानी की बात होती है। कुरान कहता है कि जब बेहयाई की बात हो जाती है, ज़िक्रुल्लाह, फौरन उनको अल्लाह की याद आ जाती है, अल्लाह की याद आ जाती है कि अल्लाह देख रहा होगा, क्या सोचा होगा अल्लाह ने कि मैंने ये काम गलत कर लिया, मैंने गैर महरम पर नज़र डाल दी और मैंने उससे लज्जत भी महसूस की, मैंने गैर महरम की आवाज़ सुनी और उसकी लज्जत महसूस की, गलत ख्याल दिल में पैदा किया, हमने गलत तरीक़े पर किसी के बारे में गलत तरीक़े से सोचा, किसी की मौत की तमन्ना की, किसी के नेमत के जवाल की तमन्ना की, किसी के बारे में ये सोचा कि उसका माल तबाह हो जाए, दिल में किब्र पैदा हुआ, गुरूर पैदा हुआ, दिल में मायूसी पैदा हुई, दिल में अपनी तकदीर के सिलसिले में शक पैदा हुआ, दिल में अल्लाह के अजाब से इत्मीनान पैदा हुआ, ये सब गुनाह कबीरा है, इंतहाई बड़े बड़े गुनाह हैं। अल्लाह से मायूस हो जाना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की से उम्मीद न लगाना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुख न करना और अल्लाह के अजाब से इत्मीनान कर लेना, और जब अखबारों में पढ़ना फ़लाँ जगह पर अजाब, फ़लाँ जगह पर जलजला आया, फ़लाँ जगह सैलाब आया, तो उसके बारे में लोग पढ़ते भी हैं, शेयर भी करते हैं कि असल में वहाँ रक़्स व मौसीकी की महफ़िल कायम थी, वहाँ इतने लोग बैठे थे, और ये भी बताते हैं कि चूँकि वहाँ ऐसा ऐसा इसलिए हुआ कि वहाँ गुनाह बहुत आम है, वहाँ औरतें बेपर्दा हो गई हैं और वहाँ सूद आम हो गया है, वहाँ लोग ज़कात नहीं देते, ये ख़ुद हम लोग आपस में तज़किरा करते हैं। लेकिन कौन सा ऐसा शहर है, रूए ज़मीन का कौन सा ऐसा खित्ता है जहाँ ये सारे गुनाह नहीं हो रहे? हर आदमी इस गुनाह में मुलव्विस है। ज़रूरत है कि इन रातों में अल्लाह के सामने इज्तिमाई तौबा की जाए, हर शख्स अल्लाह से लौ लगाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने आजजी के साथ ये कहे, अपनी पूरी ज़िंदगी का जायज़ा ले बुलूग के बाद से लेकर अब तक, सच्चाई के साथ, अल्लाह के यहाँ सच्चाई का मामला होता है, दरोग गोई का, धोखे का मामला अल्लाह के यहाँ नहीं चलता है कि बड़ी बड़ी बातें मजलिस में कर ली जाएँ और खलवतें हमारी खाली हों, जैसे कि खलवतों की के जो गुनाह होते हैं वो अल्लाह को बहुत नापसंद हैं, वैसे ही खलवतों की जो हसनात होते हैं और नेकियां होती हैं वो भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। हमारे लिए कुछ खलवतों का मौका होना चाहिए जिसमें हम साफ साफ अल्लाह से कह सकें और बहुत ही राजो न्याज के साथ अल्लाह से कह सकें और अपनी कमज़ोरी बयान करें। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब दुआ फरमाई तो सबसे पहले अपनी सारी कमज़ोरी बयान कर दी, ज़िक्र रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िया क़ाला रब्बी इन्नी वहन अल-अज़्म, बहुत आहिस्ता आवाज़ में फूट फूट कर रोते हुए अल्लाह से दुआ की और सबसे पहले अपनी सारी कमज़ोरियाँ बयान की कि ऐ मेरे रब, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी, इन्नी वहन अल-अज़्म वश्ताअला अर-रअसु शैबा, और मेरे सर के जो बाल हैं वो बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं, वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शकिया, लेकिन इन सब के बावजूद ऐ अल्लाह मैं अपने को महरूम नहीं समझता हूँ, मुझे यकीन है कि आप मेरी दुआ सुनेंगे और मैं आपसे दुआ करके कभी भी मायूस नहीं होता हूँ, मुझे इत्मीनान है कि मेरी दुआएं आप सुनेंगे, और फिर अल्लाह के हुजूर में और फरियाद करते रहे, कमज़ोरी बयान करते रहे। सबसे पहले आदमी साफ दिल के साथ अपने बारे में सोचे। कभी कभी ऐसा होता है कि लोग दुआ की दरख्वास्त करते हैं, दुआ के लिए कहते हैं, तो हम फौरन दूसरों के लिए दुआ शुरू कर देते हैं, या फौरी कोई वाकया हुआ होता है घर में, किसी की तबीयत ख़राब है, कहीं कर्ज़ है जो हमें अदा होना है और अदा नहीं हो पा रहा है, कहीं और कोई मामला है, ऐसे मामले के सिलसिले में हाथ उठाते ही फौरन दुआ मांगते हैं, ऐ अल्लाह मेरी बेटी का एग्ज़ाम है उसमें उसको पास करा दीजिए, फौरन अल्लाह से दुआ करते, इसलिए जहन में ये रहता है कि ये अगर मिल गया तो पूरी दुनिया मिल गई, एक बेटी और डॉक्टर बन गई और अब पूरी दुनिया जो है हमें हासिल हो गई और बेड़ा पार हो गया। ये इंसान की कमज़ोरी है, इंसान ऐसा समझता है कि बेड़ा पार हो गया, ये काम हो गया तो बेड़ा पार हो गया, इसके बाद अब कोई एहतियाज नहीं होगा, इसके बाद अब कोई मजबूरी नहीं होगी। इंसान को ज़िंदगी भर अल्लाह का मजबूर होकर रहना है, बार बार आजमाइशें आएंगी, बार बार ज़रूरतें होंगी, बार बार अल्लाह के दर पर जाना पड़ेगा, और बिला ज़रूरत जो लोग अल्लाह से लौ लगाते हैं मजबूरी की हालत में उनकी जल्दी सुनी जाती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को ये पसंद है कि बंदा आसाइश की हालत में,
خوشی کی حالت میں مجھ سے مانگے تو اللہ تعالیٰ سختی اور آزمائش کی حالت میں فوراً عطا فرماتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے لوٹ رہے ہیں تو اللہ سے کیسا لو لگایا. مکے والوں نے آپ کا انکار کر دیا, طائف والوں نے آپ کا انکار کر دیا. تھوڑی دیر کے لیے ثقیف کے لوگوں سے آپ کو امید بندھی تھی کہ شاید یہ مانے. اللہ تعالیٰ نے یہ احساس دلا دیا کہ کسی سے امید رکھنے کی ضرورت, اور تمہاری نبوت کی شہادت کے لیے ان سرداروں کی ضرورت نہیں ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم نے اپنا منصب نبوت کا جو حق تھا تم نے اسے پورا کر دیا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو اطمینان نصیب ہوا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا فرمائی تو بے اختیار اس طرح دعا فرمائی, یہی دعا کے الفاظ ہونے چاہیے ہمارے سامنے بھی کہ اللہم الیک اشکو ضعف قوتی, اے اللہ میں آپ سے شکایت کرتا ہوں, آپ سے کہتا ہوں کہ اب میرے پاس کوئی طاقت نہیں رہ گئی, میں کمزور ہوں. وقلت حیلتی, اور اے اللہ میں آپ سے شکایت کرتا ہوں, آپ کے سامنے تذکرہ کرتا ہوں کہ میرے پاس کوئی تدبیر نہیں ہے اس معاملے سے نمٹنے کے لیے, ان کو سمجھانے کے لیے اب کوئی راستہ ہی نہیں سمجھ میں آتا ہے مجھے. وہوانی علی الناس, اور اے اللہ میں یہ بھی شکایت کرتا ہوں کہ اللہ میں لوگوں کے سامنے ذلیل ہو رہا ہوں, اللہ میں آپ کا دین لے کر لوگوں کے سامنے جا رہا ہوں اور لوگ مجھے ذلیل کر رہے ہیں. وہوانی علی الناس, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, اے سب سے بڑے رحم کرنے والے اور حقیقی رحم کرنے والے. انت رب المستضعفین, اللہ آپ کمزوروں کے رب ہیں. الی من تکلونی, اللہ آپ مجھے کس کے حوالے کر رہے ہیں. الی بعید یتجہمونی, اللہ کسی ایسے اجنبی کے حوالے کر رہے ہیں جو منہ بھی سورتا ہے, مجھے دیکھ کر منہ بناتا ہے, اس کے چہرے پر خوشی نہیں ہوتی مجھے دیکھ کر, میں آپ کا رسول ہوں. الی بعید یتجہمونی ام الی عدو ملکتو امری, اللہ کیا آپ مجھے دشمنوں کے حوالے کر رہے ہیں کہ آپ نے جن کو میرے معاملے کا مالک بنا دیا ہے. ان لم یکن بک غضب علی فلا ابالی غیر ان عافیتک ہی اوسع لی, اللہ آپ مجھ سے ناراض نہیں ہیں تو مجھے کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں, لیکن اے اللہ آپ کی عافیت مل جائے تو اس میں میرے لیے سہولت. اعوذ بنور وجہک الذی اشرقت له الظلمات وصلح علیہ امر الدنیا والآخرہ, اے اللہ میں آپ سے پناہ چاہتا ہوں, آپ کے رخ انور کے نور کا حوالہ دے کر میں اس کی پناہ چاہتا ہوں کہ جس کے ذریعے سے دنیا کے سارے اندھیرے چھٹ جاتے ہیں اور دنیا اور آخرت کے جتنے معاملے ہیں سب درست ہو جاتے ہیں اور وہ انجام پاتے ہیں. اس بات کی پناہ مانگتا ہوں ان ينزل بغضبك, اللہ کہ میں آپ کے غضب کا شکار ہو جاؤں. او یحل علی سخطک, یا اللہ آپ کی ناراضگی میرے ساتھ ہو جائے. لک العتبہ حتی ترضا, اللہ آپ کو راضی ہونا ہے, راضی ہونے کا کام آپ ہی کا ہے, جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے اللہ میں آپ سے مانگتا رہوں گا. ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, کوئی طاقت نہیں کوئی قوت نہیں سوائے اللہ کے جو بزرگ و برتر ہے, اس کی قوت اور طاقت کے سوا کوئی طاقت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں دعا مانگ رہے ہیں, اللہم انک تسمع کلامی, اے اللہ آپ میری بات سن رہے ہیں. وَتَرَا مَكَانِي, اور آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ میں کہاں کھڑا ہوں. وَتَرَا مَكَانِي, اللہم انک تسمع کلامی, وَتَرَا مَكَانِي وَتَسْمَعُ سِرِّي وَعَلَانِيَتِي, اور آپ سن رہے ہیں جو کچھ راز میں میں چپکے چپکے مانگ رہا ہوں اور جو کچھ میں کھل کر مانگ رہا ہوں, اور جو کچھ میں چپکے چپکے کر رہا ہوں جو کھل کر کر رہا ہوں سب آپ جانتے ہیں. وَتَعْلَمُ سِرِّي وَعَلَانِيَتِي لا يخفى عليك شيء من امري, اے اللہ میرا کوئی بھی معاملہ آپ سے مخفی نہیں ہے. انا البائس الفقیر, اے اللہ میں محتاج ہوں, اے اللہ میں بالکل فقیر ہوں آپ کے در کا. انا البائس الفقیر المستغیث المستجیر, اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں آپ سے, اے اللہ میں مدد چاہتا ہوں آج آپ سے. الوجل المشفق, اے اللہ میں بہت ڈرا ہوا ہوں, میں بہت گھبرایا ہوا ہوں, میں بہت پریشان ہوں. المقر المعترف بذنبی, اے اللہ میں اقرار کر رہا ہوں اپنے گناہوں کا, مجھے اعتراف ہے اپنے گناہوں کا. المقر المعترف بذنبی, پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور قریب جاتے ہیں اللہ سے. اسألوک مسألة المسکین, اللہ میں اس طرح مانگ رہا ہوں جیسے ایک بھکاری مانگتا ہے. اسألوک مسألة المسکین, آپ سے مانگ رہا ہوں.
وَأَبْتَهِلُ إِلَيْكَ إِبْتِهَالَ الْمُذْنِبِ الزَّلِيلِ, ایک گناہگار اور ذلیل, ایک جھکا ہوا کبڑا انسان جیسے ابتہال کرتا ہے, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, ایسا اللہ میں اس طرح آپ کے سامنے رو رہا ہوں, گڑ گڑا رہا ہوں. وَأَدْعُوكَ دُعَاءَ الْخَائِفِ الضَّرِيرِ, ڈرے ہوئے اندھے نابینا کی طرح میں آپ کے سامنے دست سوال دراز کر رہا ہوں, اللہ بھیک مانگ رہا ہوں آپ سے, آپ ادا فرما دیجئے. دعاء الخائف الضرير, دعاء من خضعت لك رقبته وذل لك جسمه ورغم لك انفه, اللہ اس طرح مانگ رہا ہوں کہ جیسے کسی کی ناک خاک آلود ہو, اللہ جیسے کسی کی پیٹھ جھک گئی ہو, اللہ جس کی آنکھیں بہ رہی ہوں, جو جھکا ہوا ہو کسی کے لیے, اللہ میں اس طرح مانگ رہا ہوں. وَأَدْعُوكَ دُعَاءَ أَسْأَلُكَ مَسْأَلَةَ الْمِسْكِينِ وَأَبْتَهِلُ إِلَيْكَ إِبْتِهَالَ الْمُذْنِبِ الذَّلِيلِ وَأَدْعُوكَ دُعَاءَ الْخَائِفِ الضَّرِيرِ دُعَاءَ مَنْ خَضَعَتْ لَكَ رَقَبَتُهُ وَذَلَّ لَكَ جِسْمُهُ وَرَغِمَ لَكَ أَنْفُهُ. اللهم لا تجعلني بدعائك رب شقيا, اللہ مجھے کبھی محروم نہ فرمائیے گا. وَكُنْ لِي رَؤُوفًا رَحِيمًا, اللہ میرے لیے مہربان ہو جائیے, میرے لیے رحم فرمانے والے ہو جائیے. یا خیر المسئولین, اے سب سے بہتر وہ ذات جس سے سوال کیا جائے. ویا خیر المعطین, اے سب سے بہتر عطا کرنے والے مجھے عطا فرما دے. کیا ہم اس طرح اللہ سے دعائیں کرتے ہیں اپنے اپنے دل سے؟ میں بولنے والا بھی آپ ہی میں ہے, سننے والے بھی اس بات کے محتاج ہیں کہ سب اس بات کے محتاج ہیں کہ مانگنا سیکھیں اللہ سے. ہم کہاں مانگتے ہیں؟ حضرت ابن جوزی فرمایا کرتے تھے جب نصیحت کرتے تھے اور لاکھوں لاکھ لوگوں نے ان کے ہاتھ پر توبہ کی اور اسلام لایا, لیکن کہتے تھے اپنے لوگوں سے کہ جب تم جنت میں جانا اور مجھے وہاں نہ پانا تو اللہ سے کہنا کہ اے اللہ, آپ کا فلاں بندہ مجھے آپ کی یاد دلاتا تھا, اسے بھی یہاں بلا لیجئے. اس طرح سے ذکر کرتے تھے کہ اللہ, اے لوگوں, مجھے یہ ضمانت نہیں ہے کہ مجھے جنت میں داخل کیا جائے گا, لیکن جب تم جنت میں جانا اور دیکھنا کہ میں وہاں نہیں ہوں تو اللہ سے کہنا کہ اللہ, آپ کا فلاں بندہ مجھے جنت کی اور آپ کی یاد دلاتا تھا, اسے بھی یہاں بلا لیجئے. ہم لوگ بھی انہی لوگوں میں ہیں کہ درخواست کرتے ہیں آپ سے کہ آپ ہمارے لیے بھی دعا فرمائیں, ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں ان مبارک راتوں میں, اور خاص طور سے اعتکاف کرنے والے اللہ کے برگزیدہ بندوں سے درخواست کرتے ہیں, عاجزانہ درخواست کرتے ہیں کہ اللہ کے لیے گریہ و زاری کریں, لگے رہیں, ہمارے لیے بھی دعائیں کریں, اپنے والدین کے لیے, اپنے بال بچوں کے لیے, مرحومین کے لیے, امت کے مرحومین کے لیے, مریضوں کے لیے, پوری امت مسلمہ کے لیے, پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے. اللہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا ہے, اللہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اللہ سے لو لگانا, اس سے رجوع ہونا اللہ رب العزت کو پسند ہے, اور اس کے بغیر اللہ رب العزت ناراض ہوتے ہیں کہ فلاں بندہ مجھ سے کیوں نہیں لو لگاتا, میری طرف کیوں نہیں دوڑتا, مجھ سے کیوں نہیں لو لگاتا ہے اور دعائیں کرتا ہے. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ, دوڑو اللہ کی طرف, رخ کرو اللہ کی طرف. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں کہنے سننے والا اور ڈرانے والا ہوں, کھلا ہوا بتانے والا ہوں, اس لیے میں بتا رہا ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق سے نوازے, اور ان راتوں کو ہمارے لیے مغفرت اور نجات کا ذریعہ بنا دے, اور قرآن مجید کو اور ان راتوں کو اور ہمارے اعتکاف کو اور نیک اعمال کو سب کو ہمارے لیے شفاعت کا ذریعہ بنا دے. اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری ان باتوں کو قبول فرما لیجئے, اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے, عبادتوں میں لذت اور حلاوت عطا فرما دیجئے. اللہ جو لوگ بھی یہاں اعتکاف کرنے والے ہیں, غیب سے ان کی ضرورتوں کا تکفل فرما دیجئے, اللہ ان کے کاموں کو بنا دیجئے, دنیا میں بھی ان کا کام بنا دیجئے, آخرت میں بھی ان کا کام بنا دیجئے. اللہ سوریہ کے اور مصر کے اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما دیجئے. اللہ جہاں لوگوں کو روزہ رکھنے سے محروم کیا جا رہا ہے, جہاں عبادتوں سے محروم کیا جا رہا ہے, اللہ ان مسلمانوں کی مدد فرما دیجئے. اللہ امن و امان کے سائے ہم پر دراز فرما دیجئے, عافیت کی زندگی نصیب فرما دیجئے. اللہ مظلوموں کے لیے ہمیں سہارا بنا دیجئے, اے اللہ ظالم بننے سے بچا لیجئے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.